वॉइस बुक के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, टाइप राइटर के बारे में तो आप सभी जानते होंगे। टाइप राइटर एक ऐसी मशीन है जो मुख्तलिफ इक़साम के हरूफ यानी अल्फ़ाबेट्स की अलामतों और दीगर सिंबल्स को टाइप करने के लिए इस्तेमाल होती है। टाइप राइटर को कीज़ के साथ बनाया जाता है और हर एक हर्फ और सिंबल की अलहदा की होती है। कागज़ में टाइप करने के लिए हर वर्ड या करैक्टर की को प्रेस किया जाता है, जिससे कागज़ पर उस हर्फ की स्याही की मदद से छाप बन जाती है। आज के मॉडर्न टाइप राइटर को इस मकाम तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा तब्दीलियों से गुजरना पड़ा है। अगर आप दुनिया के पहले टाइप राइटर से लेकर अब जो हम कीबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं इसकी तारीख़ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। 1575 में इटली का एक प्रिंट मेकर जिसका नाम फ्रांसिस्को रैम्पेज़ेटो था, इसने सेक्रिएटूरा टेटाइल के नाम से एक मशीन इजाद जिसकी मदद से कागज़ पर हरूफ की छपाई की जाती थी। 1801 में इटली के एक शहरी पेलेग्रिनो ट्यूरी ने अपने एक नाबीना दोस्त के लिए, जिसका नाम काउंटेस कैरोलिना फेंटनी था, इसके लिए एक टाइप राइटर इजाद किया जिसकी मदद से इसका नाबीना दोस्त लिखने के काबिल हो गया। वक्त गुजरता गया और तकरीबन 30 साल बाद 1829 में एक अमरीकी शख्स जिसका नाम विलियम ऑस्टिन बर्ट था, इसने एक रजिस्टर्ड शुदा मशीन बनाई जिसको टाइपोग्राफर कहा जाता था। कहा जाता है टाइपोग्राफर दुनिया का पहला टाइप राइटर था। इस मशीन के तकरीबन 35 साल बाद 1864 में ऑस्ट्रिया के एक कारपेंटर जिसका नाम पीटर माइटरहोफर था, इसने टाइप राइटर्स की कई इक़साम बनाई और इसके एक साल बाद 1865 में डेनमार्क के एक पादरी रेम्यूस मॉलिंग हैंसन ने हैंसन राइटिंग बॉल की इजाद की। ये पहला कमर्शियली तौर पर इस्तेमाल होने वाला टाइप राइटर था। 1878 तक रेमिस मॉलिंग अपनी इस मशीन को अपग्रेड करता रहा जिसमें 52 यानी 52 बटन्स पीतल के एक हेमिस्फेयर पर लगाए गए थे। हैंसन राइटिंग बॉल यूरोप में बहुत मकबूल हो गई और अर्ली 1900 में तकरीबन यूरोप के तमाम दफातर में ये राइटिंग बॉल एक अहम मकाम हासिल कर चुकी थी। सबसे ज़्यादा पेशरफ्त 1868 में हुई जब कुछ अमरीकी क्रिस्टोफर लैथम शॉल्स, फ्रैंक हेवन हॉल, कार्लस ग्लाइडन, सैम्यूल डब्ल्यू सॉल ने पहला रजिस्टर्ड शुदा कमर्शियली तौर पर इस्तेमाल होने वाला टाइप राइटर बनाया। ये टाइप राइटर बहुत चमकदार और एक लकड़ी की तख्ती के साथ मजबूती से फिक्स था। हकीकत में ये टाइप राइटर ई रेमिंगटन एंड सन्स नामी कंपनी ने तैयार करवाया था। उन्होंने टाइप राइटर का वो वर्जन इजाद किया था जो आजकल हमारे पास कंप्यूटर कीबोर्ड्स, टाइप राइटर्स और मोबाइल कीबोर्ड्स में इस्तेमाल किया जाता है। इसे क्यूवर्टी कीबोर्ड कहा जाता है। उनके टाइप राइटर्स की तजारती कामयाबी के साथ साथ क्यूवर्टी बोर्ड को हमेशा के लिए कीबोर्ड्स का स्टैंडर्ड मुकर्रर कर दिया गया। 1897 में अंडरवुड 1 टाइप राइटर तैयार किया गया। ये पहला टाइप राइटर था जिसमें टाइपिंग एरिया टाइपिस्ट को मुकम्मल तौर पर नज़र आता था। हकीकत में ये डिज़ाइन 1892 में अमेरिका के एक रिहायशी फ्रांस एस वेगनर ने डिज़ाइन किया था, लेकिन 1895 में जॉन टी अंडरवुड ने इस डिज़ाइन को संभाल लिया और इसी से इसका नाम अंडरवुड टाइप राइटर मशहूर हो गया। दोस्तों, वक्त गुजरता गया और टेक्नोलॉजी में तरक्की आती गई और यूं ही 1914 में जेम्स फील्ड स्मिथर नामी शख्स ने पहला इलेक्ट्रिक पावर से चलने वाला टाइप राइटर इजाद किया। इस इन्वेंशन के 11 साल बाद 1925 में रेमिंगटन स्मिथर के डिज़ाइन पर तैयार करदा पहला टाइप राइटर दुनिया के सामने लेकर आया और टाइपिंग फंक्शन को बेहतर और टाइपिंग स्पीड को तेज़ बनाने के लिए नॉर्थ ईस्ट की मोटर इस टाइप राइटर में इस्तेमाल की। वक्त तेज़ी से गुजरता रहा और इस टाइप राइटर के ठीक 10 साल बाद 1935 में IBM नामी कंपनी ने अपना इलेक्ट्रिक टाइप राइटर दुनिया के सामने पेश किया
और देखते ही देखते ये कंपनी इलेक्ट्रिक टाइपराइटर की मार्केट पर राज करने लग गई। 1961 में IBM ने एक और जदीद कारनामा सर अंजाम दिया। इस कंपनी ने IBM सेलेक्ट्रिक टाइपराइटर दुनिया के सामने पेश किया, जिसमें रवायती टाइप बार की बजाय उन्होंने एक कर्वी टाइप बॉल मुतारिफ करवाई। इस टाइप बॉल की सबसे अच्छी बात ये थी कि रवायती टाइप बार में टाइपिंग के दौरान एक से ज़्यादा बटन प्रेस करने पर अल्फ़ाबेट कीज़ आपस में जाम हो जाया करती थीं। इस टाइपिंग बॉल की बदौलत ये मसला हल हो गया। इस नए सेलेक्ट्रिक टाइपराइटर की बदौलत IBM अगले 20 साल तक इलेक्ट्रिक टाइपराइटर की मार्केट पर राज करती रही। तमाम दफातर और तमाम कारोबारी लोग यही टाइपराइटर इस्तेमाल करते थे। IBM अपनी तरक्की की उड़ान बहुत तेज़ी से भर रही थी और इसी सफ़र के दौरान 1984 में उन्होंने व्हील राइटर इजाद करके टाइपराइटर की दुनिया में एक और इनकलाब बर्पा कर दिया। व्हील राइटर सेलेक्ट्रिक टाइपराइटर का एक अपग्रेडेड वर्जन था। व्हील राइटर ने आते ही पिछले टाइपराइटर्स के तमाम मॉडल्स में जो खामियां और चैलेंजेस थे सबको पूरा कर दिया। इसमें दोबारा से प्रिंटिंग करने की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई थी। ये टाइपराइटर आज भी कुछ घरों और दफातर में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, आज हमारे पास जो कीबोर्ड्स और टाइपराइटर्स मौजूद हैं, ये पिछले ही टाइपराइटर्स का अपग्रेडेड वर्जन है।